नमस्कार फ्रेंड्स, वंस अगेन वेलकम बैक टू अवर चैनल प्रशांत सर ऑफिशियल विथ येट अनदर टॉपिक रिलेटेड टू क्लीनिंग वैलिडेशन, दैट इज होल टाइम स्टडी फॉर डर्टी इक्विपमेंट एंड क्लीन इक्विपमेंट। बिफोर बिगिनिंग दिस सेशन, आई वंस अगेन रिक्वेस्ट यू ऑल टू विजिट all previous four parts on the cleaning validation for better understanding of the cleaning validation concept. So let us begin with today's topic. It is dirty equipment whole time study and clean equipment whole time study. Cleaning validation is performed only in the scenario of type B cleaning. This statement I am repeating almost in every session because many people, many friends ask me that can cleaning validation be performed, need to be performed after type A cleaning. So here I clearly tell you that cleaning validation need to be performed only in case of product changeover. Whenever there is change in the product, then only you can consider the cleaning validation, or whenever you need to perform type B cleaning, then and only then you need to perform the cleaning validation. In case of dirty equipment whole time study or clean equipment whole time study also, you need to consider the type B cleaning only. For example, if you hold the dirty equipment and after that you need to perform the type B cleaning, then clean equipment whole time you have to start. Clear? So let us begin with the definitions. Definition of dirty equipment whole time study: the time interval after equipment has been used but before it is cleaned. इसका मतलब यह है आपका इक्विपमेंट का यूज कंप्लीट हो गया है, लेकिन वो डर्टी इक्विपमेंट, अनक्लीन्ड इक्विपमेंट आप कितने दिन तक होल्ड कर सकते हो, हाउ मेनी डेज यू कैन कीप डर्टी इक्विपमेंट एज इट इज, दैट इज द डर्टी इक्विपमेंट होल टाइम स्टडी। व्हाट अबाउट द क्लीन इक्विपमेंट होल टाइम स्टडी? अनक्लीन इक्विपमेंट होल टाइम मीन्स ड्यूरेशन दैट इक्विपमेंट कैन रिमेन इन अ क्लीन स्टेट बिफोर बींग यूज। इसका मतलब ये है कि एक बार हमने इक्विपमेंट क्लीन किया तो उसको हम कितने दिन तक, कितने घंटे तक यूज कर सकते हैं विदाउट क्लीनिंग, मतलब फिर से हमको क्लीन करने की जरूरत नहीं है। तो ये जो स्टडी है, ये स्टडी कैसा करना है, हाउ टू परफॉर्म दिस स्टडी, वी विल लर्न इन दिस वीडियो। नाउ फैक्टर्स इन्फ्लुएंसिंग होल टाइम, what are those factors that can influence dirty equipment hold time or clean equipment hold time? In case of dirty equipment hold time, factors influencing hold time are types of the equipment and product residue. Equipment kis type ka hai, kitna hard to clean hai, iske upar jo humne product use kiye hai uska residue kya type ka hai, ye humko samajhna padega. That means if your product residue is sticky in nature, if your product residue is it's a worst case product, consider we usually consider worst case based on that only, but based on that nature of the equipment and nature of the product residue, you have to consider the whole time study. Environmental conditions say, agar environmental conditions promoting the microbiological growth hai, agar humidity jyada hai, टेम्परेचर इंक्यूबेशन जैसा है, तो इन दैट केस योर डर्टी इक्विपमेंट होल टाइम मे बी वेरी स्मॉल, एंड ये हमें बेस्ड ऑन द रिस्क असेसमेंट एंड अवेलेबल कंट्रोल मेजर्स हमको डर्टी इक्विपमेंट होल टाइम कितने दिन पे करना है, क्या कंडीशन पे करना है, वो डिसाइड करना होता है। व्हाट फैक्टर्स इन्फ्लुएंस ऑन क्लीन इक्विपमेंट होल टाइम? अभी क्लीन इक्विपमेंट होल टाइम में हम क्या करते हैं, एक बार क्लीन किया हुआ इक्विपमेंट बाद में बिना क्लीन करे यूज करना है। तो व्हाट आर द फैक्टर्स? वन, क्लीनलीनेस एंड सैनिटाइजेशन प्रोसीजर। टू, स्टोरेज कंडीशन, टेम्परेचर एंड ह्यूमिडिटी। थ्री, वैलिडेशन एंड मॉनिटरिंग। अगर मेरा क्लीन इक्विपमेंट होल टाइम स्टडी हमने किया है, वैलिडेशन उसका हुआ है और उसको ऑनलाइन हम मॉनिटरिंग करते हैं, इन दैट केस ओनली यू कैन कंसिडर द डिजायर्ड डर्टी इक्विपमेंट होल टाइम, हमें ओ बेस पे डिसाइड करना होता है। करेक्ट।
नाउ व्हाई डू यू स्टडी होल टाइम, क्यों करते हैं? तो अगर गाइडलाइन की डेफिनेशन देखेंगे या गाइडलाइन का आंसर देखेंगे तो वो ये बोलता है कि दिस इज टू प्रोवाइड द कॉन्फिडेंस दैट रूटीन क्लीनिंग ड्राइंग एंड स्टोरेज ऑफ इक्विपमेंट डज नॉट अलाउ पोटेंशियल फॉर बिल्टअप ऑफ डिग्रेडेशन प्रोडक्ट्स दैट मे नॉट बी रिमूव्ड बाय द स्टैंडर्ड क्लीनिंग प्रोसीजर एंड डज नॉट अलाउ पोटेंशियल फॉर द माइक्रोबियल कंटामिनेशन ऑफ द इक्विपमेंट एंड टू एंश्योर दैट दीज पोटेंशियल रिस्क आर प्रॉपरली असेस्ड एंड कंट्रोल्ड। सो इसका मतलब यह है कि हम जो रूटीन क्लीनिंग करते हैं, ड्राइंग करते हैं, स्टोरेज करते हैं इक्विपमेंट का, वो प्रोडक्ट डिग्रेडेंट मतलब इम्प्यूरिटीज रिमूव करने में, माइक्रोवेव कंटामिनेशन के पोटेंशियल से पॉसिबिलिटी से वो रिमूव करने में हमारी जो अप्लाइड क्लीनिंग प्रोसीजर है, जो स्टैंडर्ड प्रोसीजर हम लोग अप्लाई कर रहे हैं, वो कैपेबल है कि नहीं है। अगर कैपेबल है तो वो पोटेंशियल रिस्क वो कंट्रोल कर रही है कि नहीं कर रही है, वो आगे वाले प्रोडक्ट में जाने से रोक रही कि नहीं रोक रही, ये हमको समझने के लिए डर्टी इक्विपमेंट एंड क्लीन इक्विपमेंट होल टाइम स्टडी करनी पड़ती है। राइट नाउ फैक्टर्स टू बी कंसिडर्ड ड्यूरिंग द डर्टी इक्विपमेंट होल टाइम एज वेल एज क्लीन इक्विपमेंट होल टाइम। फर्स्ट डिस्कस अबाउट द डर्टी इक्विपमेंट होल टाइम। नंबर वन, सैंपल टू बी विड्रॉन एट द इंटरवल ऑफ 0 आवर, 8 आवर, 24 आवर, 48 आवर, 72 आवर्स। Here, this time may be changed based on the your product, your equipments and your applicability. For example, आपके यहां पे आप 8 घंटे के ऊपर डर्टी इक्विपमेंट क्लीन होल्ड रख ही नहीं सकते, तो ज्यादा करने की जरूरत नहीं है आपको। और generally भी डर्टी इक्विपमेंट अपने को ज्यादा टाइम रखना भी नहीं चाहिए। You should not hold dirty equipment for more than 24 hours. For study purpose, you can go up to 72 hours, but it is not recommended to keep dirty equipment for more than 24 hours. Okay? So, आपको ये interval पे sample निकालने। Then samples to be tested for bioburden and related substance. In many of the organization, related substance are not considered during the whole time study as well as clean equipment, dirty equipment whole time study as well as clean equipment whole time study. But usually it is recommended to test related substance. उससे आपको पता चल जाएगा कि हमारा product का residue degradation के कितने chances है और related substance और impurity कितना generate करने के chances है। और मेरी जो cleaning method है, is that cleaning method capable of removing these related substances or the impurities or degradant impurities by the applied method, correct? So, उसके बाद after holding of 72 hours, यहां पे हमने 72 hours maximum hold किया, उसके बाद क्या करना है हमें? After holding 72 hours, equipment to be cleaned as per type B cleaning procedure, उसको type B के हिसाब से cleaning करो। और यहां पे एक बात समझनी पड़ेगी, जो हम डर्टी इक्विपमेंट का क्लीनिंग कर रहे हैं उसके बाद हमें जो सैंपल दे रहे हैं, हम लोग जो सैंपल विड्रॉ कर रहे हैं, वो सैंपल हमें अलग अलग लोकेशन से विड्रॉ करने हैं और वो माइक्रोबियल टेस्टिंग एज वेल एज मतलब एमएलटी एंड रिलेटेड सब्सटेंस के लिए टेस्ट करना है। उसके बाद जो मैक्सिमम डर्टी इक्विपमेंट होल्ड टाइम है उसके बाद हमें टाइप बी क्लीनिंग करना है। और आफ्टर दैट यू हैव टू गिव द सैंपल फॉर बोथ माइक्रोबियल एज वेल एज केमिकल दैट इज प्रोडक्ट रेसिड्यू बायोबर्डन एंड रिलेटेड सब्सटेंस। मतलब डर्टी को खाली माइक्रो के लिए और रिलेटेड सब्सटेंस के लिए देना है और क्लीन को माइक्रोबियल रिलेटेड सब्सटेंस एज वेल एज प्रीवियस प्रोडक्ट रेसिड्यू के लिए भी देना है। और इफ ऑल रिजल्ट्स ऑफ ऑल सैंपल्स विद इन लिमिट, अगर 72 आवर्स तक आपके सारे सैंपल्स के रिजल्ट विद इन स्पेसिफिकेशन लिमिट है तो आप 48 आवर्स का होल टाइम रख सकते हैं। 72 आवर्स का स्टडी करने के बाद आप 72 आवर्स का होल टाइम रखना अच्छा नहीं है, राइट प्रोसीजर नहीं है, क्योंकि उसके बाद फिर आपको एनालिसिस करना पड़ेगा। उससे अच्छा है कि आप 72 आवर्स का स्टडी करो होल टाइम और 48 आवर्स का इक्विपमेंट होल टाइम को कंसिडर करें। तो 48 के बाद आप 48 आवर्स तक आप यूज कर सकते हैं, उसके बाद आपको अगर करना है तो आपको फिर से इक्विपमेंट टाइप बी से क्लीन करना पड़ेगा। ओके,
Now come back to clean equipment hold time. In case of clean equipment hold time, sample to be withdrawn at the interval of 0 hour, 8 hour, 24 hour, 48 hour, 72 hours, 96 hour, 120 hours. आप 7 दिन के लिए भी जा सकते हो. और यहां पे एक मैं आपको बताना चाहूंगा, आप क्लीन इक्विपमेंट या डर्टी इक्विपमेंट होल्ड टाइम स्टडी के दरमियान जो एनवायरमेंटल कंडीशन, अंदर की जो माइक्रो ह्यूमिडिटी, टेम्परेचर, एच यू ऑन ऑफ कंडीशन जो भी आपने रखी होगी, सेम आपको ड्यूरिंग इक्विपमेंट होल्ड आप जो प्रोसीजर रहेगा, आप जो इक्विपमेंट यूज करेंगे रूटीन यूज में, वहां पे भी आपको सेम मिमिक करना है, एग्जैक्टली सेम सिमुलेट करना है. ठीक है, मतलब आपने क्लीन इक्विपमेंट होल्ड टाइम पे अगर एएचयू चालू रखे है स्टडी के टाइम पे, तो आप ड्यूरिंग क्लीन इक्विपमेंट आप एएचयू बंद नहीं कर सकते. अगर आपको एएचयू बंद रखने हैं तो आपको क्लीन इक्विपमेंट होल्ड टाइम स्टडी भी एएचयू बंद रख के ही करने पड़ेंगे. अगर आपने क्लीन इक्विपमेंट होल्ड करते टाइम पे उसको पॉलीबैग से कवर किया है या किसी और कवर से उसको ढक के रखा है, इन दैट केस ड्यूरिंग रूटीन ऑपरेशन ऑल्सो आपको सेम फॉलो करना है. करेक्ट, यहां पे क्लीन इक्विपमेंट होल्ड टाइम के बाद आपको ऑल सैंपल्स 0 आवर, 8 आवर, 24 आवर, 48 आवर जो भी होगा वो सैंपल आपको बायोबर्डन के लिए भी देने हैं और प्रीवियस प्रोडक्ट रेसिड्यू और रिलेटेड सब्सटेंस को भी देने हैं, ये 0 आवर्स को. लेकिन उसके बाद वो एरिया में आपका एरिया क्लीन है, इक्विपमेंट क्लीन है, तो आपको खाली जो बाकी 24 आवर्स है, 8 आवर्स है, 48 आवर्स है, ये जो सैंपल है दैट शुड बी स्टडीड फॉर द ओनली फॉर बायोबर्डन, मतलब आपको एमएलटी के लिए देना है. और सेम कंडीशन यहां पे, इफ होल्ड टाइम इज मोर देन 96 आवर, टाइप बी क्लीनिंग शैल बी अप्लाइड बिफोर यूजिंग द इक्विपमेंट. मतलब आप 120 आवर्स का स्टडी कर रहे हो, आपका होल्ड टाइम आप 96 आवर्स कंसिडर कर रहे हो. ओके, नाउ फैक्टर्स टू बी कंसिडर्ड इन बोथ केसेस, सैंपल शैल बी टेकन फ्रॉम द डिफरेंट लोकेशन एट ईच इंटरवल, होल्ड टाइम शैल बी एस्टैब्लिश्ड फॉर ईच इक्विपमेंट इन द चेन. मतलब आप एक इक्विपमेंट को किया और सारे को अप्लाई किया, हो नहीं सकता, क्योंकि एमओसी भी कभी कभी अलग होता है, उसका स्ट्रक्चर अलग होता है, हार्ड टू क्लीन एरियाज अलग होते हैं, तो आपको होल्ड टाइम अकॉर्डिंगली कंसिडर करना है. इफ ग्रुपिंग अप्रोच इज अप्लाइड, नीड टू बी जस्टिफाइड. आपको अगर ग्रुपिंग इक्विपमेंट का ग्रुपिंग कर रहे, प्रोडक्ट का ग्रुपिंग कर रहे, तो उसको जस्टिफिकेशन देना पड़ेगा. फॉर होल्ड टाइम स्टडी ओनली वन स्टडी रन स्टडी इज यूजुअली एक्सेप्टेबल. मतलब तीन रन जैसे क्लीनिंग वैलिडेशन में करते हैं वैसा करने की जरूरत नहीं, एक रन एक्सेप्ट हो जाता है. After completion of the study, all data including raw data to be attached with the report and clear recommendation on dirty equipment hold time, clean equipment hold time shall be part of your CV report. Cleaning validation report में आपको कितने घंटे का स्टडी आपने किया और कितना घंटा होल्ड रिकमेंडेशन है वो आपको रिपोर्ट में क्लियर कट मेंशन करना पड़ेगा. ओके, सो दैट्स ऑल अबाउट द क्लीन इक्विपमेंट होल्ड टाइम स्टडी एंड डर्टी इक्विपमेंट स्टडी, डर्टी इक्विपमेंट होल्ड टाइम स्टडी. Hope this information is informative and useful for you. अगर ये information आपको अच्छा लगता है, लगती है, या अगर ये video आपको अच्छा लगता है तो like करिएगा, subscribe करिए, अपने दोस्तों के साथ share करिए और click on the bell icon so that upcoming video का आपको notification मिल जाएगा. जैसे मैंने initially बताया था, visit previous all sessions by using the referring the link in the description box. अभी और एक किसी व्यूअर ने, किसी मेरे फ्रेंड ने मुझे बताया था, रिक्वेस्ट किया था कि आप जितने भी पीपीटीज है, जितने भी प्रेजेंटेशन है, उसकी पीडीएफ हमें भेज सकते हैं तो भेज दीजिएगा. तो कंसिडरिंग दैट रिक्वेस्ट, हियर आई एम प्रोवाइडिंग द लिंक विथ फ्रॉम वेयर यू कैन डाउनलोड ऑल पीपीटीज ऑफ माय ऑल 5 सेशंस इन पीडीएफ फॉर्मेट. सो थैंक यू दोस्तों, जय हिंद.